ଆମେ ଆଜି ପଢ଼ିବା ଘାତରାଶି ବା ଏକ୍ସପୋନେନ୍ସିଆଲ ନମ୍ବର୍ସ। ଘାତରାଶି ପଢ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ସଂଖ୍ୟା ପଦ୍ଧତି ବା ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣିବା। ଆମେ ଜାଣିଛେ ଆମେ ଏନ୍କୁ ଗଣନା ସଂଖ୍ୟାର ସେଟ୍, ଯେଉଁଟାକି 1, 2, 3 ସବୁ ପଜିଟିଭ୍ ନମ୍ବରକୁ ର ସେଟ୍ ବୋଲି ନେଉ। ସେହିପରି ଜେଡ଼୍କୁ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ସେଟ୍, ଯାହାକି ନେଗେଟିଭ୍ ନମ୍ବର, 0 ଏବଂ ପଜିଟିଭ୍ ସଂଖ୍ୟାର ର ସେଟ୍। ସେହିପରି ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଏନ୍ର ସେଟ୍, ଜେଡ଼୍ର ସେଟ୍ ଏବଂ ପି ବାଇ କ୍ୟୁ ଆକାରରେ ଯାହାକୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ତା'ର ସେଟ୍ର ରୂପ ନେଉ, ଯେଉଁଠିକି ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଏନ୍ ଆଉ କ୍ୟୁ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ସେହିପରି ଆର୍କୁ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟାର ସେଟ୍ ନେଉ, ଯାହାକି ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ସେଟ୍ ଏବଂ ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ସେଟ୍। ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ? ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଯେଉଁଟାକି ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ହେଉଛି √2, √3 ଆମେ ଜାଣିଛେ, ତାକୁ ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା କୁହାଯାଏ। ତ ଆମେ କହିପାରିବା ଏନ୍ ଇଜ୍ ଏ ସବ୍ସେଟ୍ ଅଫ୍ ଜେଡ୍, ଜେଡ୍ ଇଜ୍ ଏ ସବ୍ସେଟ୍ ଅଫ୍ କ୍ୟୁ ଆଣ୍ଡ ଜେଡ୍ ଇଜ୍ ଏ ସବ୍ସେଟ୍ ଅଫ୍ ଆର୍। ତ ଏଇ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟାର ସେଟ୍କୁ ନେଇ ଆମେ ଘାତରାଶିର ଆଲୋଚନା କରିବା। ତ ଆମେ ଘାତରାଶି କେଉଁଠି ୟୁଜ୍ କରୁ? ମନେକର ଆମକୁ 10କୁ 50 ଥର ଗୁଣିବାର ଅଛି। ତ ଆମେ ଏମିତି 10କୁ 50 ଥର ଲେଖୁଥିବା, ତ ଏଇଟାକୁ ଆମକୁ ବହୁତ ସମୟ ଲାଗିବ ଏବଂ ବହୁତ ଜାଗା ବି ନେଇଥାଏ। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ କ'ଣ କରିପାରିବା, ଆକୁ ଲେଖିପାରିବା 10^50। କ'ଣ କହୁ? 10^50, ଯେଉଁଠିକି 10କୁ କହୁ ଆମେ ଆଧାର ବା ବେସ୍, ଆଉ 50କୁ କହୁ ଏକ୍ସପୋନେଣ୍ଟ ବା ଘାତ। ତ ସେହିପରି ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା। ମନେକର ଆମ ପୃଥିବୀର ବସ୍ତୁତ୍ୱ କେତେ? ଆମେ ଜାଣିଛେ ପୃଥିବୀର ବସ୍ତୁତ୍ୱ ହେଉଛି 5, 9, 7, 0 = 21। ତ ଆମେ 21 ଲେଖିବା ବହୁତ ବଡ଼ ହେବ। ତ ଆକୁ ଏମିତି 21 ନ ଲେଖି ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିବା? ଆମେ ଲେଖିପାରିବା 5.9797 × 10^4 = 24। ତ ଏହାକୁ ଆମେ ଏକ ଘାତରାଶିରେ ଲେଖିଲେ, ଏବଂ ଏହି ସାଧାରଣ ରୂପକୁ ଆମେ ସଂଖ୍ୟାର ପ୍ରାମାଣିକ ରୂପ ବୋଲି କହୁ। ଯେଉଁଠିକି ଏଇଟା ଗୋଟେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଏବଂ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଘାତରାଶିରେ ଲେଖିଲେ, ତା ସାଧାରଣ ରୂପ ଆମେ କ'ଣ ହେଲା? C/A^n, ଯେଉଁଟାକି ଏଇଟା ଗୋଟେ ଘାତରାଶି। ଏ ହେଉଛି ଆଧାର, ଏନ୍ ହେଉଛି ଘାତ। ତ ଏଠାରେ ଏ ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ରିଏଲ୍ ନମ୍ବର ହୋଇପାରେ, ଯେମିତିକି ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇପାରିବା। ମନେକର ଆମର ଅଛି 2କୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଗୁଣନ, ଏଇଠି କ'ଣ ହେଲା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଜେଡ୍ ଇଣ୍ଟୁ, ମନେକର ଆମର 30 ଥର ଲେଖିବାର ଅଛି, 30 ଥର। ତାହେଲେ କ'ଣ ହେଲା, ଆମେ ଲେଖିପାରିବା −2^30। ସେହିପରି ମନେକର √2 ନେଲା, ଗୋଟେ ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ନେଲେ, √2 ମନେକର ଆମର 5 ଥର ଲେଖିବାର ଅଛି। ଏମିତି √2 5 ଥର ନ ଲେଖି ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା, √2^5। ସେପରି ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବା, ମନେକର ଆମର 2/3 6 ଥର ଗୁଣିବାର ଅଛି, କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା, 2/3^6। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଲେ ଘାତରାଶିର ଉପରେ କେମିତି ଲେଖିପାରିବେ, ଯେଉଁଠି ଲେଖିପାରିବା। ତ ଏବେ ଆମେ ପଢ଼ିବା ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାକୁ ଘାତରାଶିରେ କେମିତି ଆମେ ଲେଖିବା। ମନେକର ଆମେ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା 7, 29, ତାକୁ ଘାତରାଶିରେ କେମିତି ପ୍ରକାଶ କରିବା? ଆମେ ସାଧାରଣତଃ ରୂପରେ ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟାର ଘାତରାଶି ରୂପରେ ଲେଖିବା, ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟାର ଘାତ ଲେଖି କେମିତି ଲେଖିବା, 7, 29 ଆମେ ହରିବା, ଗୋଟେ ଛୋଟ ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟାରେ କେତେ ହରିବ, ଆମେ 3 ଦ୍ୱାରା ହରିପାରିବା, ତ କେତେ ହେବ 243, ପୁଣି 3 ହରିବା 8, 1, 3 ପୁଣି ହରିବା 2, 7, 3, 9, 27, 3। ତ ଆମେ କେମିତି ଲେଖିପାରିବା, 3 × 6 ଗୁଣିବା, 3/6। ସେପରି ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା,
392 तो कमी है आपको लिखा पुणी सेमती मौलिक प्रकाश करवा 392 को हर ये दुई द्वारा विभाज्य दुई अठर दुई ताप लिखे दुई 98 दुई 49 7 तो कत लिखा कमी 2^3 × 7^2 तो यही रूप से आम घात रूप से प्रकाश कर पारे मनकर एबे कहो मनकर अच्छी 1/729 तो लिखा और तो सेमती 729 को आम एम लिखी थे 3^6 को लिख पार 1/3^6 तो आपको 1/3^6 न लिखे आम आगे भल उपर लिख पार 3^-6 ता अर्थ है कौन आम जी एमती गोटे संख्या तो 1/3^6 3^-6 साधारण रूप कौन है 1/8^n अच्छी आम 8^-n लिख तुम जान लें 8^-n इज इक्वल टू 1/8^n सेमती आउ थे लिखिपर मनकर 1/392 सेटा मध्ये सेमती लिखिपर 1/2^3 थिला इनटू 7 थिला ता त कोन 2^-3 इनटू 7^-2 मैं इनते लिखि ते एटा जानला परे हमें पर देखियो मनकर कोडे माइनस नेगेटिव नंबर संख्या रो पावर नब मनकर आम कह 2^-2^5 मैं कहे आ अर्थ कौन है -2 को पांच थर गुणिले आम पांच थर गुणिले देख माइनस को पांच थर गुणिले के -1 हम -1 × 2^5 तेटी कौन है जानले यदि यहीटा गोटे देख गोटे अजुग्म संख्या तुम गोटे जुग्म संख्यार एग्जाम्पल मैं -2^6 ना कौन है -2 को आम छः थर गुणवा -1 को आम छः थर गुणिले छः थर तापर इंटू कले पुणी 2 को छः थर तो यहाँ कौन हम +1 हो गला × 2^6 तो इक्वल 2^6 तो ये आम शिखिले कि यदि गोटे -8^n अच्छी ता कौन हम कहीं ये देख एग्जांपल देख -8^n हम जदि एन अजुग्म इक्वल टू 8^n हम जदि एन जुग्म तो ये साधारण सब आईडिया जानला पर आम विभिन्न नियम शिखिया मनकर आम प्रथम पढ़ा सम आधार विशिष्ट घात राशि गुणफल जोटी ए हूँ सामान थी तार गुणफल देखा मनकर गोटे एग्जाम्पल नब 3^30 × 3^24 ये आधार सामान तीन ता कौन है तेल 3 × 30 गुण हम गुणन पुणी 3 × 24 थर मान कौन 3 को आम 54 थर गुणिले 3 × 3 × 3 आम 54 थर गुणिले तो कौन लिखा आम 3^54 ताले कौन है आम कौन कले एक्चुअली 3^30 + 24 कले तो जोटा कि 3^54 कले तो आम साधारण रूप लिख पार 8^m × 8^n है 8^m+n आहरी आम साधारण रूप लिख पार 8^m × 8^n × 8^p एमती मन कर ए थी सब आधार 8^m + n + p + ये आम शिखिले गुणफल ये गोटे एग्जाम्पल थी आम गणन संख्या मन कर ये परिमेय संख्या भी हो पाए मन कर 2/3^5 × 2/2^7 करवा एग्जाम्पल 2 तो यहाँ लिखिपर कौन 2/3^5 + 7 × 2/3^12 से हमें परिमेय संख्या भी नहीं पार अपरिमेय संख्या 2^3 अच्छी
into root 2 to the power 5 अच्छी तरह कौन लिख पड़ेगा root 2 to the power 3 plus 5 8 तमें जान ले आधार समान जहाँ था वो हमें ये पर ही करी पड़ेगा छोटा कि a to the power m ये रूपर रहेले आपको घात को आड़ कर से पर हम पढ़ी हुआ है समूह आधार विशिष्ट आधार भागो क्रिया तो सेम थी एक एग्जांपल नो बा मनकर 3 टू द पावर 5 बाय 3 टू द पावर 3 अछि तल कोन अर्थ होला 3 को 5 थर गुणिले हमें डिवाइडेड बाय 3 को 3 थर गुण तले कैंसिल कर करियो एमती तल कते बढ़ला 3 टू द पावर 2 तल एक्चुअली हेला कोन एटी 3 टू द पावर 5 माइनस 3 कर देले जोटा कि 3 टू द पावर 2 देला तो एटा हम साधारण रूप रे आ कोन जान लेटू साधारण रूप लिख परियो कि a टू द पावर m रहिला a टू द पावर n रहिला तोटी देखो आधार हमर समान तले कोन लिखिबा a टू द पावर m माइनस n एटा जानले हमें मगर आउट एग्जांपल नबा मगर 3 टू द पावर 3 बाय 3 टू द पावर 5 होइल मल्टी देले को तले कोन हला 3 टू द पावर 3 माइनस 5 तरे 3 टू द पावर माइनस 2 जोटा का आघुरु देखि छे अर्थ होउछि 1 बाय 3 टू द पावर 2 तबे आउट ए नियम रस छि अनुसाधन सिद्धांत देखियो त हमें अनुसाधन तो पढिबा मगर हमें देखियो a टू द पावर 0 केते तो a टू द पावर 0 हमें 0 को हमें किछ लिख परबा मन कर हमें लिख परबा a टू द पावर 2 माइनस 2 को हमें आउ के लिख परबा 3 माइनस 3 आउ के लिख परबा 4 माइनस 4 तो जहां भी हमें नहीं परबा तो आपको हमें लिख परबा a टू द पावर माइनस 3 माइनस 3 मन कर लेले 3 माइनस 3 अर्थ कोन होला a टू द पावर 3 बाय a टू द पावर 3 काई हमें पढ़ ले पूर्वरु a टू द पावर m बाय a टू द पावर n होची a टू द पावर m माइनस है जोटा के लिख ले एटी तो आकु एटी a बाय 3 a टू द पावर 3 कैंसिल हो गेला तर कोन होला 1 1 1 बाय 1 तर कोन होला 1 तर उठा हमें जाने ले यदि a एटी a नॉट इक्वल टू 0 तले a टू द पावर 0 इक्वल टू 1 जोटी की a एलिमेंट ऑफ r और a नॉट इक्वल टू 0 तो जहां ने ले भी हमरा a टू द पावर 0 इज 1 मन कर एग्जांपल नबा √2 टू द पावर 0 कते होबो ताले 1 मैं सेकेंड नंबर माने करो तले 0 टू द पावर 0 अर्थ कोन एबे नंबर 0 टू द पावर 0 अर्थ सेम पर लिख परे हमें 0 माने कर लिखले 0 टू द पावर 3 माइनस 3 लिखले तले कोन 0 टू द पावर 3 बाय 0 टू द पावर 3 कैंसिल करो 0 0 पुनि 0 रहला 0 बाय 0 हमें हायर क्लास रे पढ़ी पढ़ीबा कि ए 0 बाय 0 अनडिफाइंड बा हमें संज्ञाकृत नहि तो हमें लिखिबा अनडिफाइंड तो 0 बाय 0 हमें केबे सबले अनडिफाइंड निया जाए तो 0 टू द पावर 0 केबे हमें लिखिवानी बा जा कि संख्याकृत न थर्ड लिखिवा इन 0 टू द पावर n केते तो 0 हमें देखिले 0 टू द पावर n होछे 0 कारण 0 को हमें n थरा गुणिले किंतु 0 टू द पावर 0 इज अनडिफाइंड किंतु 0 टू द पावर n इज 0 जोटा कि n नॉट इक्वल टू 0 तो ये तीन टा अनुसिद्धांत हमें देखिले एबे पढ़ीबा गोटे घात राशि र घात मैं गोटे एग्जांपल नबा एटा होची तृतीय नियम 2 टू द पावर 3 र टू द पावर 2 नबा अर्थ कोन हला हमें 2 टू द पावर 3 को दुई थरो गुणले तर कोन हेला हमें जानि छ नियम a टू द पावर m इनटू a टू द पावर n 2 टू द पावर 3 प्लस 3 6 तले ठी कोन कले एक्चुअली हमें 2 टू द पावर 3 इनटू 2 कले भी 6 हो तो एटा हमें साधारण रूप रे आपको लिखि परबा a टू द पावर m टू द पावर n रखले हमें लिखि परबा a टू द पावर m इनटू n एटा साधारण किंतु मानकर आमे लिखिबा एमिति 2 टू द पावर 3 टू द पावर 2 अर्थ अर्थ पूरा अलगा
ता अर्थ कौन है टू टू दि पावर थ्री रू दि पावर टू आम प्रथम करवापर टू दि पावर टू करवा अर्थ कौन है टू टू दि पावर थ्री टू दि पावर टू के तीन गुण तीन छा टू टू दि पावर सिक्स तीन गुण तीन हूँ नौला टू दि पावर नाइन तेल ये आम कौन कले जेनेल आम लिखिपर जेनेल फर्मूला ए टू दि पावर एम टू दि पावर एन प्रथम ए टू दि पावर एम टू दि पावर एन करवा लिखिपर ए टू दि पावर के तापर जोटी के इक्वल टू एम टू दि पावर एन तो यही हिसाब से आम कर बुझे ये डिफरेन्स लिखार ये गोटे दुटा रूप टू टू दि पावर थ्री टू होल टू दि पावर टू आउ टू टू दि पावर थ्री टू दि पावर टू तो पढ़व चतुर्थ नियम सम घातांक विशिष्ट घात राशि गुणफल और भागफल घातांक मान ए टू दि पावर एन एन सब कन्स्टेंट थी ए चेंज हो मैं एग्जांपल ना गोटे मन कर थ्री टू दि पावर नाइन इंटू सेवेन टू दि पावर नाइन जोटी आधार आधार सामान घात सामान कि आधार सामान नुह तो कौन लिखे थ्री को नौ थर गुणिले नौ थर इंटू सात को नौ थर पुणी गुणिले नौ थर तेल कौन मिसेद तीन गुणन सात गुणन तीन गुणन सात एमती नौ थर कर कौन है थ्री इंटू सेवेन टू दि पावर नाइन जोटा कि ट्वेंटी वन टू दि पावर नाइन लिख तेल यू आम कौन शिखिले यदि ए टू दि पावर एम थी इंटू बी टू दि पावर एम थी ताको लिखिपर ए बी टू दि पावर एम से हरण अच्छी भागक्रिया अच्छी तेल ए टू दि पावर एम डिवाइडेड बाय बी टू दि पावर एम अच्छी ताको आम लिखिपर ए बाय बी टू दि पावर एम तर ये जिनस तर आज क्लास रे हमें कौन कौन शिखिले सब शिखिले कि घात राशि गुणफल जोटा कि आधार जो मैं आधार सामान घात राशि गुणफल ए टू दि पावर एम इंटू ए टू दि पावर एन ए टू दि पावर पी रेल ए टू दि पावर एम प्लस पी हुए जोटि की सब आधार सामान से सामान आधार विशिष्ट घात राशि हरण भागफल देखिले ए टू दि पावर एम डिवाइडेड बाय ए टू दि पावर एन ए टू दि पावर ए माइनस वन हुए ए माइनस एन हुए आई सब देखिले ए टू दि पावर माइनस एन को आम लिखि था ए टू वन बाय ए टू दि पावर एन ए टू दि पावर एम टू दि पावर एन हूँ ए टू दि पावर एम इंटू एन किंतु ए टू दि पावर एम टू दि पावर एन इक्वल टू ए टू दि पावर एम ए टू दि पावर एम टू दि पावर एन प्रथम करवा तापर बाहर करवा ए टू दि पावर एम एन बाहर कर सेपरी जिते घात सामान था ए बी टू दि पावर एम इंटू बी टू दि पावर एम रहा तेल ए बी टू दि पावर एम तक लिखा एपरी घात सामान थी भागफल को आम लिखिपर ए बी बाय टू दि पावर एन किसी अनुशोधन आम देखिले जोटा कि ए टू दि पावर जीरो इक्वल टू वन लिखले जीरो टू दि पावर जीरो हूँ अनडिफाइंड जीरो टू दि पावर एन हूँ जीरो अनुशोधन तीन टा देखिए तेल आम यही सब सूत्र यूज कर गोटे समाधान सरल करवा गोटे प्रॉब्लम ना माइनस फोर बाय सेवेन टू दि पावर सेवेन इंटू ट्वेंटी वन टू दि पावर फाइव इंटू थ्री टू दि पावर थ्री बाय टू टू दि पावर थ्री टू दि पावर थ्री तेल आम कमी सरण करवा जान ले कौन लिखिपर को प्रथम माइनस वन टू दि पावर सेवेन इंटू फोर बाय सेवेन रेवेन टू दि पावर सेवेन लिखिपर जोटा कि ए इंटु बी टू दि पावर एम रहा ए टू दि पावर एम इंटु बी टू दि पावर एम से आपको लिखिपर कौन एक तीन गुणन सात मौलिक संख्या टू दि फाइव इंटू थ्री टू दि पावर थ्री बाय
टू टू दि पावर थ्री टू दि पावर थ्री अर्थ कौन थ्री टू दि पावर थ्री प्रथम करतापर कर तार कह प्रथम माइनस वन टू दि पावर सेवेन के माइनस वन कहीं सतर अजुग्म आपको लिखिपर कौन फोर टू दि पावर सेवेन बाय सेवेन टू दि पावर सेवेन इंटू थ्री टू दि पावर फाइव इंटू सेवेन टू दि पावर फाइव देखिए ये फर्मूला लिखे ए बी टू दि पावर एम ए टू दि पावर एम इंटू बी टू दि पावर एम तापर तीन थ्री टू दि पावर थ्री बाय टू टू दि पावर थ्री टू दि पावर थ्री यहाँ के ट्वेंटी सेवेन थ्री टू दि पावर थ्री तीन गुण तीन गुण तीन तापर पुणी कौन लिखा ये चारिटा के टू टू दि पावर टू टू दि पावर टू टू दि पावर सेवेन इंटू ये थ्री को तीन तीन यहाँ आधार सामान थ्री टू दि पावर फाइव प्लस थ्री तो है एट इंटू सेवेन टू दि पावर फाइव बाय टू टू दि पावर ट्वेंटी सेवेन यहाँ के हम यहाँ हम माइनस वन टू टू दि पावर सात गुण चौदह प्रथम दुई गुण सात इंटू थ्री टू दि पावर एट इंटू सेवेन टू दि पावर फाइव बाय टू टू दि पावर सेवेन ट्वेंटी सेवेन यहाँ माइनस वन इंटू टू टू दि पावर चौदह टू टू दि पावर चौदह बाय तले अच्छे तो मैं देखा माइनस ट्वेंटी सेवेन इंटू थ्री टू दि पावर एट इंटू सेवेन टू दि पावर फाइव कौन है माइनस वन इंटू टू टू दि पावर माइनस थर्टीन इंटू थ्री टू दि पावर एट इंटू सेवेन टू दि पावर फाइव तो लिखकर माइनस थ्री टू दि पावर एट इंटू सेवेन टू दि पावर फाइव बाय टू टू दि पावर थर्टीन यह आमर आंसर है।